एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया थी, चिरपी। वह बहुत खुशमिजाज थी, लेकिन एक दिन उसने देखा कि आसमान में इंद्रधनुष तो है, पर उसमें नीला रंग गायब है। चिरपी सोच में पड़ गई, अगर नीला रंग नहीं होगा, तो आसमान उदास लगेगा। वह उड़ चली, पहाड़ों के पार, झीलों के ऊपर, नीले रंग की तलाश में। आखिर उसे झील के पानी में आसमान की परछाई दिखी। उसने झील से कहा, क्या मैं थोड़ा नीला रंग ले सकती हूँ? झील मुस्कराई और बोली, जरूर, लेकिन बदले में एक गीत गा दो। चिरपी ने मीठा गीत गाया और झील ने उसे नीले रंग की बूंदें दी। चिरपी उड़कर इंद्रधनुष पर गई और बूंदें वहां रख दी। अब इंद्रधनुष पूरा हो गया, सातों रंगों के साथ। सबने खुश होकर तालियां बजाईं।